सोचो, अगर ट्रेन के आगे सिर्फ एक ही लाइट लगी हो तो दूर से उसकी रोशनी लगभग एक जैसी ही दिखाई दे, क्योंकि हमारी आंखें किसी चीज के पास आने का अंदाजा उसके बढ़ते हुए आकार से लगाती हैं। इसलिए हमें लग सकता है कि ट्रेन धीरे धीरे आ रही है, जबकि वो तेजी से हमारी तरफ बढ़ रही है। इसीलिए ज्यादातर ट्रेनों के आगे एक बड़ी लाइट के साथ नीचे दोनों तरफ दो छोटी लाइट्स भी लगी होती हैं। ये तीनों मिलकर एक ट्रायंगल बनाती हैं, जो ट्रेन के पास आने के साथ बड़ा और चौड़ा होता जाता है। इससे हमारी आंखों को ट्रेन की स्पीड और डिस्टेंस का बेहतर अंदाजा हो जाता है और हम समय रहते रास्ते से हट सकते हैं।